हेलो डियर स्टूडेंट्स, आई एम संदीप कुमार, फैकल्टी एट शिव ज्योति एजुकेशन ग्रुप कोटा. वेलकम बैक टू द इकोनॉमिक्स क्लास. एंड इन टुडेज क्लास वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द एक्सटेंशन पार्ट ऑफ द यूनिट ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, मनी एंड बैंकिंग. एज वी हैव डिस्कस्ड द पार्ट मनी इन द प्रीवियस स्लाइड ऑल्सो, एंड इन दैट वीडियो वी डिस्कस्ड अबाउट द मीनिंग ऑफ मनी, credit creation by the uses of LRR and all. And in today's class we are going to discuss about the central bank and the functions of the same. As you know that in each and every country there is a vital role of the central banks, because without central bank there is no creation of the currency, issue of the currency, suggestions related to the foreign exchange and balance of payments and all. So there is, we can say that, the important role of the central bank, and we must know that the central bank of our country of India is RBI, which is Reserve Bank of India. So let's have a word about the meaning of central bank first of all. So this, you can see that this is an apex body that controls, operates, regulates and directs the entire banking and monetary structure of the country. It is talking about the only central bank which is an apex body. Apex body, that means which can control all the other commercial banks and all the other financial or monetary institutions, that controls, operates and regulates and directs the entire banking and monetary structure of the country. That means we can say in a very simple word that whosoever are running the commercial banks in the country, that all are under the control of central bank. Or in the simple language we can say ki country mein jitne bhi tarah ke financial institutions hote hain, jitne bhi tarah ka financial system hai, or we can say jitne bhi alag alag tarah ke commercial banks country mein exist karte hain, un sabhi banks pe control kiska hoga? Of the central bank. That is why it is known as a apex body. And as you know that in India we have Reserve Bank of India as on the role of central bank, which controls all the monetary policies and so many things. So here we will discuss now the functions of central bank, that kaun se aise functions hai jo ki central bank play karta hai aur kaun se aise kaam hai jo ki central bank karta hai. So this we have the first and foremost, currency authority or bank of issue. हमें ये पता होगा बेटा कि हमारी कंट्री में जितनी भी करेंसी इशू होती है, करेंसी नोट्स एंड करेंसी कॉइन्स, यहां पे मैं आपको एक बाइफर्गेशन बता देता हूं बेटा कि हमारी कंट्री में जो करेंसी है दैट इज ऑफ टू टाइप्स, द वन इज पेपर नोट एंड अनदर इज कॉइन्स, मेटलिक कॉइन्स. ओके, लेकिन इनका इशू करने का बेटा तरीका बिल्कुल अलग अलग होता है. वो कैसे? यू नो दैट कि जो नोट्स की स्टार्टिंग है दैट इज फ्रॉम वन रुपी, टू रुपी, फाइव रुपीज, 10 रुपीज, 20 रुपीज, 50 रुपीज, 100 रुपीज, 200, 500 एंड 2000. तो बेटा जितने भी नोट्स मैंने भी आपको बताए हैं, इन सब नोट्स में से 2 to 2000, दैट मीन्स अपार्ट फ्रॉम रुपी वन नोट, 2 रुपीज to 2000 रुपीज के जितने भी नोट्स है, उन सब नोट्स को इश्यू करने वाला कौन होता है? सेंट्रल बैंक होता है. बट वॉट अबाउट द नोट ऑफ रुपी वन ओनली? तो बेटा जो वन रुपी नोट है वो इश्यू कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, और वी कैन से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. राइट, आप देखिएगा, कभी भी नोटिस कीजिएगा, जो वन रुपी नोट होता है उसके ऊपर आरबीआई कभी नहीं लिखा होता, उस पर लिखा होता है भारत सरकार और इंडियन गवर्नमेंट. तो वो क्या प्रूव करता है कि रुपी वन एंड ऑल द कॉइन्स, जितने भी मेटलिक कॉइन्स हमारी कंट्री में एग्जिस्ट करते हैं, वो सारे कॉइन्स फाइनेंस मिनिस्ट्री इशू करती है. क्लियर बेटा? सो दैट मीन्स इट इज हैविंग अ गुड रोल for the issue of currency. Even it has been written here that central bank is the sole authority to issue currency in the country. Central bank is obliged to back the currency with assets of equal value, usually gold coins, gold bullions and foreign security etc. kya keh raha beta ye ki jitni bhi currency issue hoti hai usko issue karne wala sirf ek hi institution hai, jo ki kaun hai? Central bank. That is why it is written this is the sole authority. इसके अलावा कोई और इसको इशू नहीं कर सकता है. और जो करेंसी इशू होगी बेटा, उसके बदले में कुछ असेट्स रखी जाती हैं. वो असेट्स कौन सी हो सकती हैं? सच एज गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड बुलियंस एंड फॉरेन सिक्योरिटी एक्सेट्रा. फर्दर वी हैव एडवांटेजेस ऑफ सोल अथॉरिटी ऑफ नोट इशू. एज इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैव गॉन थ्रू दैट इट इज
अ सोल अथॉरिटी. सो व्हाट आर द एडवांटेजेस? ऐसा भी तो हो सकता है ना कि हम सेंट्रल बैंक के अलावा भी बहुत सारे अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को अपॉइंट कर सकते हैं फॉर द सेम पर्पस, बट व्हाई नॉट? दैट मींस इट विल बी हैविंग एनी ऑफ द पर्टिकुलर एडवांटेजेस विल. तो क्या एडवांटेजेस है बेटा? द फर्स्ट वन इज यूनिफॉर्मिटी इन नोट सर्कुलेशन. ओके, नोट के सर्कुलेशन में यहां पे एक यूनिफॉर्मिटी रहती, यूनिफॉर्मल रहता है सारा सिस्टम. कैसे नोट्स को डिजाइन करना है, कितने नोट्स को इशू करना है, नोट या करेंसीज को इशू करने के लिए कितना हमें रिजर्व प्लान करना है, तो ये सारा एक यूनिफॉर्मल वर्क होता है. नेक्स्ट इज बेटर सुपरविजन एंड कंट्रोल. सुपरविजन शुड बी देयर बिकॉज इट इज अ मैटर ऑफ करेंसी. और ये तो नहीं है कि हम कभी किसी तरह की कोई फेक करेंसी को इशू कर दें. अगर ऐसा होता है तो उसे कंट्रोल करने का काम भी किसका होगा? सेंट्रल बैंक का. दैट इज वाई टू कंट्रोल सच काइंड ऑफ मिसबिहेव इन द कंट्री इट हैज टू बी अ बेटर सुपरवाइजर. नेक्स्ट इज इंश्योर्स पब्लिक फेथ. बिकॉज बेटा देखिए, जब भी आपने नोटिस किया होगा जो भी नोट हमारे हाथ में आता है उसका पेपर ही हमें एक डिफरेंट तरीके से दिख जाता है, उसके जो डिजाइंस हैं. और आपने नोटिस किया होगा बहुत बार कि नोट असली है या फिर नकली है, इसको रिकग्नाइज करने के लिए कुछ अलग तरह के साइंस होते हैं, कुछ रिमार्क्स होते हैं. तो वो सब क्या है? पब्लिक के एक फेथ को जनरेट करने का काम होता है. एंड नो डाउट इट इज टू इंपॉर्टेंट, अदरवाइज ऐसा नहीं होता है तो कंट्री में फेक करेंसी का भी सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाएगा, जिससे कि फर्दर हमारी कंट्री को अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी. फंक्शन नंबर टू इज बैंकर टू द गवर्नमेंट. दैट मीन्स कि जो हमारी कंट्री की गवर्नमेंट है उस गवर्नमेंट का भी एक बैंक होना चाहिए. दैट मीन्स गवर्नमेंट का जितना भी अमाउंट है, जितनी भी मॉनेटरी सेविंग्स है, वो कहाँ पे होती है? सेंट्रल बैंक में होती है. और वी कैन से दैट कि गवर्नमेंट को किस तरह के ट्रांजेक्शन कब करने कब नहीं करने हैं, उससे रिलेटेड सारे सजेशन भी कौन देता है? RBI, right? Or we can say the central bank. So it is mentioned here that as a banker, it carries out all banking business of the government and maintains current account for keeping cash balances of the government. Children, you must know that there are basically many of the accounts in the banks, but basically we are talking about the current account. Okay, this is your this current account. So current account ka kaam kya hota beta? Is account ko open karne ki requirement kahan pe hoti hai? जब भी किसी एक पर्सन के बेसिकली डे टू डे मोर देन 20 ट्रांजेक्शन होते हैं, तो उन ट्रांजेक्शन को कैरी आउट करने के लिए करंट अकाउंट का यूज किया जाता है. लेकिन इस अकाउंट पे किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट रिसीव नहीं होता है टू द अकाउंट होल्डर. सेम थिंग इज देयर, वी नो दैट कि गवर्नमेंट के डे टू डे और वी कैन से इन द सिंगल डे बहुत सारे अलग अलग ट्रांजेक्शन होते हैं, तो उन ट्रांजेक्शन को मेंटेन करने के लिए करंट अकाउंट को ओपन किया जाता है. और ये अकाउंट कहां पे होता है? In the central bank only. Further, accepts receipts and makes payments for the government. It also gives loans and advances to the government. So, government ke jis bhi tarah ke transactions honge related to receipts and payments, that all are handled by RBI only. Next is bankers bank and supervisor. The phrase you can see here is bankers bank and supervisor. That means I can say in a very simple language that ki country mein jitne bhi commercial banks hain, un sabhi commercial banks ka bhi ek bank hota hai jahan pe ki wo apni savings ko deposit karte hain aur kuch alag alag tarike reserves ko rakhte hain. To wo kahan pe hoga? Only in central bank. It acts as bankers to the other banks in the country. Kaise karta hai? The first is lender of last resort. When commercial banks fail to need their financial requirement from other sources, they approach central bank, which gives loans and advances. देखिए बेटा क्या होता है, कभी कभी कुछ ऐसे banks होते हैं commercial banks जो कि अपनी financial requirements को fulfill करने में fail हो जाते हैं. Many times it happens कि loan बहुत ज़्यादा दे दिया है, recovery नहीं हो पा रही है, या फिर जो भी account holders उन्होंने अपने accounts को वहाँ से close कर दिया है, अब उनके पास पैसा नहीं रह गया, अपना जो भी एक्सपेंडिचर है वो बेयर नहीं कर पा रहे, और वी कैन से दैट जो उनकी फिक्स्ड कॉस्ट है वो भी उनसे फुलफिल नहीं हो पा रही है, और जितने भी अदर इनकम रिसोर्सेज थे वो भी वाइंड अप हो चुके हैं. तो अब ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? मे बी देयर आर टू ऑप्शंस, वेदर टू रन आउट द ब्रांच और द बैंक, और दे विल हैव टू वाइंड अप दिस. तो वाइंड अप या शट डाउन करने से अच्छा वो क्या समझते हैं कि क्यों ना कहीं से थोड़ा फाइनेंशियल एड ले लिया जाए. सो फ्रॉम वेयर कैन दे टेक? दे कैन टेक फ्रॉम द RBI in our country, or we can say they can take such kind of helps from
सेंट्रल बैंक. सो दैट इज व्हाई इट इज नोन एज लेंडर ऑफ द लास्ट रिसोर्ट. एट द लास्ट मोमेंट व्हेन दे आर गोइंग टू शट डाउन द ब्रांच दे कैन टेक द फाइनेंशियल हेल्प रादर देन अदर रिसोर्सेज. दे कैन टेक द सेम हेल्प फ्रॉम द सेंट्रल बैंक ओनली. नेक्स्ट इज क्लियरिंग हाउस. Since the central bank holds the cash reserves of commercial banks, it is easier and more convenient to act as clearing house of commercial banks. Again, I repeat the same thing. Since the central bank holds the cash reserves of the commercial banks. Children, ये topic वैसे पहले आपके syllabus में था, लेकिन at this moment due to this COVID-19 issue, 30% of the syllabus has been reduced. और वो syllabus already मैं आपको previous video में बता चुका हूँ. कि इसी चैप्टर में से हमारा CRR, SLR, इनसे क्रेडिट क्रिएशन को कैसे करना है, ओपन मार्केट ऑपरेशन, ये सारा ओमिट हो चुका है. तो ये चीज बेसिकली हम वहां डिस्कस करते हैं. बट इन ब्रीफ आई कैन टेल यू कि बैंक के पास जितना भी टोटल डिपॉजिट होता है, उस टोटल डिपॉजिट का पर्टिकुलर कुछ सर्टेन कैश अमाउंट ऐसा होता है जो कि बैंक को अपने पास भी रखना होता है और सेंट्रल बैंक के पास भी रखना होता है. यू मे रिकॉल कि हम लोगों ने LRR की कैलकुलेशन पढ़ी थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इनिशियल डिपॉजिट से हम किस तरह से LRR को डिवाइड कर सकते हैं मल्टीप्लाई बाय 1 करके. तो वही कैलकुलेशन से बेटा LRR के अंदर बेसिकली 2 पार्ट्स होते हैं, द वन इज CRR एंड अनदर इज SLR. तो इस तरह से टोटल डिपॉजिट्स में एक पर्टिकुलर पार्ट को विड्रॉ किया जाता है और उसमें से सिंगल पार्ट को डिपॉजिट किया जाता है टू RBI or to the central bank. That is why it is said that ki since the central bank holds the cash reserves of commercial bank, to yahi wo part hota hai jo ki commercial bank deposit karta hai central bank ke paas aur usko hold karne ka kaam bhi kaun karta hai, central bank karta hai. Further it is controller of money supply and credit. Central bank or RBI plays an important role during the times of economic fluctuations. It influences the money supply through quantitative and qualitative instruments. Former refers to the volume of credit and the latter refers to regulate the direction of credit. देखिए बेटा क्या बताया है, controller of money supply and credit. बहुत ही simple सा point है. क्या बता रहे बेटा ये, अभी हमने पढ़ा that this is the sole बैंक टू इशू द करेंसी. करेंसी को सिर्फ एक ही इंस्टीट्यूशन है जो कि इशू कर रहा है, सप्लाई कर रहा है. तो दैट मींस उसका सारा कंट्रोल कहां पे रहेगा, आरबीआई के पास, और वी कैन से टू द सेंट्रल बैंक. ओके, क्योंकि इसके अलावा कोई और ऐसा ऑथराइज इंस्टीट्यूशन नहीं है जो कि करेंसी को इशू करेगा. तो इस वजह से सारा कंट्रोल सप्लाई पे, क्रेडिट क्रिएशन पे. दैट मींस क्रेडिट क्रिएशन क्या होता है, बेसिकली जितने भी अलग अलग तरीके कमर्शियल बैंक लोन इशू करते हैं, क्रेडिट प्रोवाइड करवाते हैं, तो कितना क्रेडिट प्रोवाइड करवाना है, टोटल डिपॉजिट्स में से कितना ऐसा पार्ट, कितना ऐसा चंक होगा जो कि एज अ लोन पब्लिक को दिया जा सकता है, उस सब का डिसीजन कौन लेता है, ओनली आरबीआई, राइट. नेक्स्ट वी हैव कस्टडियन ऑफ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व. अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ सेंट्रल बैंक इज द कस्टडियन ऑफ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व. सेंट्रल बैंक एक्ट्स एज custodian of country's stock of gold and foreign exchange reserves. It helps in stabilizing the external value of money and maintaining favorable balance of payments in the country. देखिए बेटा क्या होता है, each and every country is here to do the foreign exchange. That means they are doing the foreign business also, we can say, in which we export and import the goods and services from one to another country, right? अब देखिए बेटा, जब इस तरह की services या goods का exchange होता है, तो बदले में कुछ ना कुछ monetary amount भी receive होगा. That is the part of foreign exchange. So that means this type of banks, which are central banks, they can guide the government that at what time the foreign exchange rates are suitable for the payments of goods and services. तो उस सब चीजों का जो कंट्रोल है वो भी कहां पे होता है, आरबीआई के पास. अपार्ट फ्रॉम दिस व्हाट हैपेंस, जब भी पेमेंट्स किए जाते हैं बेटा, तो कभी कभी ऐसा होता है कि जिस कंट्री से हमने पेमेंट रिसीव किया है, दे विल डू द पेमेंट ओनली इन देयर करेंसी. वो अपनी करेंसी में पेमेंट को करते हैं, तो उस करेंसी को हम नॉर्मली यूज नहीं कर सकते, तो वो किसकी कस्टडी में रहेगी, ऑफ द आरबीआई ओनली. ओके,
डियर स्टूडेंट्स, अभी तक हमने जितने भी सेंट्रल बैंक के फंक्शंस को डिस्कस किया है वो आपकी एनसीईआरटी बुक में ही है एंड यू कैन रेफर पेज नंबर 36 टू पेज नंबर 48। यहाँ आपको वो सारे फंक्शंस मिलेंगे। एंड रिमेंबर वन थिंग, जो हमारा बोर्ड में एग्जाम बोर्ड एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आने वाला है और इवन अभी तक जो क्वेश्चन आते हैं, रिमेंबर उस पर हमारा यही क्वेश्चन इस चैप्टर में से बनता है। रीजन, क्योंकि अब हमारा जो भी इसके अलावा और छोटे मोटे टॉपिक्स थे वो सारे डिलीट हो चुके हैं, तो हमारा मेजर पार्ट ही सिर्फ ये रह गया। एंड ऑब्वियसली इस यूनिट में से जो हमारा क्वेश्चन आएगा, जो चैप्टर नंबर 3 हम डिस्कस कर रहे हैं, उसमें से फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक ही आने वाला है, तो हमें इसको बहुत अच्छे से समझना है। यू विल हैव टू पे मोर कंसर्न हियर, नो, क्योंकि जब हमें पता है कि एक क्वेश्चन एग्जाम में आना है तो उसे हम छोड़ कैसे सकते हैं। सो यू कैन रेफर एनसीईआरटी बुक ऑल्सो फॉर द सेम पेज नंबर, आई हैव टोल्ड यू पेज नंबर 36 टू पेज नंबर 48। अब देखिए बेटा, सेंट्रल बैंक के जो हमारे फंक्शंस है, इसमें से क्वेश्चन कैसे आएगा मैं एक बार वो भी चीज आपको बता देता हूं। देखिए, यहां आपकी सबसे पहले तो एक डेफिनेशन बनती है, व्हाट इज मीन्ड बाय सेंट्रल बैंक और व्हाट डू यू मीन बाय सेंट्रल बैंक। तो जो हमने फर्स्ट स्लाइड में देखा था, दैट इट इज एन एपेक्स बॉडी विच कंट्रोल्स ऑल अदर द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और अदर बैंक्स, तो वो तो होगी मेरी डेफिनेशन और मीनिंग। ये बेसिकली हमारा वन मार्क में क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसके बाद ये हो सकता है कि वन या थ्री मार्क्स, जो हमारा स्लॉट चलता है इकोनॉमिक्स में 1, 3, 4 एंड 6, तो थ्री मार्क्स में या वन मार्क में हमारा एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि किसी भी पर्टिकुलर फंक्शन के बारे में पूछ लिया जाए। जैसे पूछा जाए, व्हाट इज मीन्ड बाय लेंडर टू द लास्ट रिसॉर्ट, और हाउ द कमर्शियल बैंक एक्ट्स एज लेंडर टू द लास्ट रिसॉर्ट टू द अदर कमर्शियल बैंक्स, तो वहां हमें उसका एक्सप्लेनेशन देना होगा। या फिर बेटा, हमारा जो मेजर क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन 4 मार्क्स का या फिर 6 मार्क्स में, वहां पे सिर्फ ये पूछा जाएगा व्हाट आर द वेरियस फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक, ठीक है। अब देखिए बेटा, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, बहुत हड़बड़ाहट में, या ठीक है हमें आंसर आते हैं, दे ओनली स्टार्ट राइटिंग द पॉइंट्स। कुछ स्टूडेंट्स ओनली पॉइंट्स लिख के आ जाते हैं, 6 पॉइंट्स लिख दी, दैट मीन्स नाउ वी विल गेट 6 मार्क्स। या फिर ऐसा करेंगे, जस्ट पॉइंट्स को लिखा, उनका दो दो तीन तीन लाइन का एक्सप्लेनेशन दिया, दैट्स इनफ। Not at all, बेटा। बोर्ड एग्जाम्स के अंदर जब भी हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है तो हमें क्या करना होगा, देखिए बोर्ड क्वेश्चंस जो आते हैं वो कभी भी डायरेक्ट हमसे नहीं पूछते हैं। 6 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक, सो एट द फर्स्ट टाइम हमें सबसे पहले क्या करना होगा, सेंट्रल बैंक की डेफिनेशन देनी होगी, ठीक है। हमें इनिशिएट हमेशा सेंट्रल बैंक की डेफिनेशन से करना है, उसके मीनिंग से करना है, दैट व्हाट इज मीन बाय सेंट्रल बैंक क्या है। देन उसके बाद हमें एग्जाम्पल देना है सेंट्रल बैंक का, जो कि हम हमारे इंडिया से ही देंगे, बिकॉज वी आर इंडियंस और हम इंडियन एजुकेशन सिस्टम को डिस्कस कर रहे हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, एनसीईआरटी में भी सिर्फ आरबीआई का ही एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि आरबीआई एक तरह का सेंट्रल बैंक है, कैसे एक्ट करता है। देन उसके बाद हम चलेंगे फंक्शंस ऑफ द सेंट्रल बैंक, और ये सारे फंक्शंस जो कि मैंने अभी तक आपको बताए हैं, ये सारे फंक्शंस आपको वहां पे डिस्क्राइब करने होंगे, ओनली देन यू कैन गेट 6 मार्क्स, करेक्ट बेटा। तो चलिए अब हम आगे प्रोसीड करते हैं, क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स जो कि हमने पहले पढ़े फंक्शंस, उनके अलावा कौन कौन से ऐसे कुछ अदर इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं जो कि आरबीआई प्ले करता है। सो द वेरी फर्स्ट इज मार्जिन रिक्वायरमेंट्स, इट इज द डिफरेंस बिटवीन द अमाउंट ऑफ लोन एंड मार्केट वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी ऑफर्ड बाय द बोरोवर अगेंस्ट द लोन। मार्जिन रिक्वायरमेंट्स आर इंक्रीज ड्यूरिंग इन्फ्लेशन एंड डिक्रीज ड्यूरिंग इन्फ्लेशन। अगेन आई रिपीट द सेम थिंग, इट इज द डिफरेंस बिटवीन, यहां बेटा अंडरलाइन कीजिएगा बुक में भी, इट इज द डिफरेंस बिटवीन द अमाउंट ऑफ लोन एंड मार्केट वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी ऑफर्ड बाय द बोरोवर अगेंस्ट द लोन। देखिए बेटा, हम कहीं से भी लोन ले, चाहे मनी लेंडर से लेते हैं, किसी और पर्सन से, हम किसी अदर लैंडर से हम किसी भी तरह का लोन ले रहे हैं, किसी बैंक से ले रहे हैं, किसी अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले रहे हैं, तो बेटा उसके बदले में हमें कोई ना कोई सिक्योरिटी रखना जरूरी होता है। दैट मीन्स जितना हमने लोन लिया है, सिक्योरिटी का अमाउंट उससे ज्यादा होना चाहिए, करेक्ट। तो ये यहां पे बता रहे हैं मार्जिन रिक्वायरमेंट, जो उसका डिफरेंस है वो भी कौन डिसाइड करता है, ओनली सेंट्रल बैंक। सपोज अगर 50,000 का लोन ले रहे हैं तो डेफिनेटली उसके बदले में अप्रॉक्सीमेटली 75,000 to 80,000 की सिक्योरिटी बैंक में रखना, या जहां से भी हम लोन ले रहे हैं किसी ऑथेंटिक इंस्टीट्यूशन से, वहां पे हमें सिक्योरिटी रखना जरूरी होता है। तो ये जो रेशो है इसको डिसाइड कौन करता है, ओनली आरबीआई। पॉइंट नंबर 2, वी हैव मॉरल सुएशन, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ पर्सुएशन एंड प्रेशर दैट सेंट्रल बैंक अप्लाइज ऑन अदर बैंक्स इन ऑर्डर टू गेट देम एक्ट इन अ मैनर
in line with its policy. Now see what happens, children. As the central bank is the apex authority, and even central bank only controls other commercial banks and other financial institutions. So it provides many of the legal guidelines also to the circulation of the different types of functions of other financial institutions. Now what happens in case any of the financial institution or any of the bank doesn't follow such type of policies or laws and orders, so central bank even can take legal action for the same. अगर बैंक ने जो भी सेंट्रल बैंक ने जिस भी तरह की गाइडलाइंस इशू की हैं, कोई भी अदर कमर्शियल बैंक या कुछ अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस उसको फॉलो नहीं करते हैं तो उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जा सकता है. द नेक्स्ट वी हैव सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल्स. सेंट्रल बैंक गिव्स डायरेक्शन टू अदर बैंक्स टू गिव और नॉट टू गिव क्रेडिट फॉर सर्टेन पर्पसेस टू पर्टिकुलर सेक्टर. नाउ व्हाट हैपेंस चिल्ड्रन, whenever you may have visited any of the commercial bank, you may have seen that there will be particular list, or they people will only let you know that for which purposes they are able to provide the loan, such as home loan, gold loan, education loan, farming loan, and many other loans are there, right? So these are the particular sectors selected by RBI or central bank of the country. This सेक्टर इज ऑल्सो सिलेक्टेड बाय द सेंट्रल बैंक कि कौन से पर्टिकुलर सेक्टर में लोन कितना देना है, देना भी है या नहीं देना. दैट मीन्स जो पर्पस है लोन देने का वो भी डिसाइड कौन करता है, ओनली आरबीआई करता है. अगेन द सेम थिंग, अगर कोई कमर्शियल बैंक इस गाइडलाइन को फॉलो नहीं करता तो उसके लिए लीगल एक्शन लिया जा सकता है. सो चिल्ड्रन, दिस वी हैव कंप्लीटेड द यूनिट मनी एंड बैंकिंग इन दीज टू पार्ट्स. होप सो आपने बहुत कुछ सीखा होगा बेटा यहां से. So please go through the video very carefully. So this is all for today. See you all in the next video. Take care. Bye-bye, everyone.